أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. مؤمنين برارا خوارا مادرا امروز یک مرتبه باز صدای هزار پروگرام شمارت مو مبارک باد میدی او شمار خوش آمدید مگی. 14 اگست یوم پاکستان که 3 روز 4 روز پیش تیر شد، یوم پاکستان دی بود او دی یوم پاکستان دی که استا پاکستان که استا جشن مناومنا او مو حاضره قوم چقدر قربانی داده برای پاکستان او د پاکستان دی د کشمیر. ان شاء الله مو برزیم گب میجنی، ان شاء الله مو سرلاین کی استه امروز کټ خود قتی کرنل انوس کی استه ریټایر د پاکستان مو کزنا قتی گب میجنی برای پاکستان او برای پاکستان دی او از مو شهدای مو کی شهید چدن د پاکستان قربانیا ددن. اونا د ایر فورس بودن، د نیوی بودن، د آرمی بودن، جرنیل بودن، بریگیډیر بودن، کرنل بودن، لیفتنانت کرنل، میجر، کیپټن، هر کس بودن. موزونا زیاد میگیری او شما مؤمنین هر کس گوش مونه، شما هم کی استا مور سات بیدی چر که ما خو اینجا گس 50 سال کی مؤمنی 45 سال او تاوالی کی استا شاید بساری چیزا از خاطر عمر ما زیاد مو رفتا یا د یاد مون مومنه. یا که شما مر سات بیدی کی بودن، دیگه کی بودن، شما ضرور دی پروگرام اسا گرفته شامل چنین او د شامل شده شما ضرور کیستا گپ خور بزنین. ما از تمام اول کیستا برای پاکستان کیستا پاکستان دی کی متر تیر شد ابرز مو امروز اول روز است صدای هزاره پروگرام. ما یک برای پاکستان کیستا یک قومی ترانه می خانم از او بعد کیستا ان شاء الله بس پروگرام از مشروع شه او تمام مؤمنین کی غیر از رگوس اونا می بینه پروگرام می هم سارے پاکستانیا کو ہم ان کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں. آج ہم پاکستان ڈے کے اوپر اپنا پروگرام کر رہے ہیں اور آج ہم بتائیں گے کہ ہزارہ قومیت میں کتنی قربانیاں دی ہیں فوج میں، کشمیر میں، آرمی میں، نیوی میں اور پاکستان میں. لیکن اس کے علاوہ ہم آج سفر کر رہے ہیں تو ہم سارے مومنین کے لیے دعا گو ہے. ہم انشاءاللہ پاکستان کے اوپر بات کریں گے. سب سے پہلے میں بسم اللہ کر کے پاکستان کا ایک قومی ترانہ پڑھوں گا اور اس کے بعد جو ہے پھر انشاءاللہ اس پروگرام کو شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. یہ وطن تمہارا ہے، تم ہو پاسباں اس کے، یہ چمن تمہارا ہے، تم ہو نغمہ خواں اس کے. یہ وطن تمہارا ہے، تم ہو پاسباں اس کے. اس چمن کے پھولوں پر رنگ و آب تم سے ہے، اس زمین کا ہر ذرہ آفتاب تم سے ہے. یہ فضا تمہاری ہے، بحر و بر تمہارے ہیں، کہکشاں کے یہ تارے رہ گزر تمہارے ہے. یہ وطن تمہارا ہے، تم ہو پاسباں اس کے. یہ چمن تمہارا ہے، تم ہو نغمہ خواں اس کے. یہ وطن تمہارا ہے، تم ہو پاسباں اس کے. اس زمین کی مٹی میں خون ہے شہیدوں کا، ارض پاک مرکز ہے قوم کی امیدوں کا. نظم و ضبط کو اپنا میرے کارواں جانو، وقت کی اندھیروں میں اپنا خاک پہچانو. یہ وطن تمہارا ہے، تم ہو پاسباں اس کے. یہ چمن تمہارا ہے، تم ہو نغمہ خواں اس کے.
ये वतन तुम्हारा है, तुम हो पासुबा इसके, ये जमी मुकद्दस है, माँ के प्यार की सूरत, इस चमन में तुम सब हो बरगोबार की सूरत। देखू ना गवाना मत, देखू ना गवाना मत, कदम के मकीनों को ये वतन अमानत है, और तुम अमीन इसके, ये वतन तुम्हारा है, तुम हो पासुबा इसके, ये चमन तुम्हारा है, तुम हो नगमा ख्वां इसके, ये वतन तुम्हारा है, तुम हो पासुबा इसके। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मोमिनीन भाइयों बहनों, आज जो हमारा सदाए हज़ारा प्रोग्राम आप देख रहे हो, हम इस पे पाकिस्तान डे पे जो 14 अगस्त को मनाई जाती है, हम इस पे बात करेंगे और हम बताएंगे। हम अपने कर्नल साहब से भी पाकिस्तान में बात करेंगे कि क्वेटा में हमारे जो हज़ारा कम्युनिटी के जो फ़ौज में, नेवी में, एयरफोर्स में और हमारे सियासत में जो थे, और दुकानदार, बिजनेसमैन, और हमारी हमने जो अपनी जानें दी हैं पाकिस्तान के लिए, आज भी हम पाकिस्तान के खैरख्वाह हैं, आज भी हम पाकिस्तान के दुआगो हैं, हमारी दुआएं पाकिस्तान के लिए हैं। लेकिन पाकिस्तान में जो इस वक्त ये लाकानूनियत चल रही है, इंशाल्लाह ये वक्त गुजर जाएगा, और हम फ़ौज के लिए दुआ करते हैं कि वो इस मुल्क को इन तकलीफ़ों से, इन जो लोग तकलीफ़ों में है और जो मुसीबतों में है, उनको इनसे निकाल दें। और हम दुआ करते हैं फ़ौज के लिए, और हम हमेशा फ़ौज के भी साथ देंगे। लेकिन क्या करें कि पाकिस्तान में, जैसे कि हमने कहा, हमारी कम्युनिटी 150 साल से वहाँ रह रही है, तकरीबन 1890 से 1870 से हमारे लोग वहाँ पर रह रहे हैं। लेकिन आज भी हमारे साथ जो ज़्यादती हो रही, जो जुल्म हो रहे हैं, हम इस पर भी छोटी छोटी बातें कर लेंगे। और आज हम हमारे कराची में जो हमारे साथ कर्नल साहब हैं, हम उनसे भी बात करेंगे, और उसके ऊपर भी हम बात करके हम आपको बताएंगे कि पाकिस्तान में हमारे फ़ौज में कमांड इन चीफ भी हज़ारा कम्युनिटी के थे। हम आपको ज़रा उनकी फ़ोटो तस्वीरें भी बताएँगे कि जो जनरल मूसा खान, जो सबसे पहले तो हम कायदे आज़म के बता देंगे, और हमारे हज़ारा फुटबॉल क्लब उस वक़्त पाकिस्तान के जो अभी आज़ाद भी नहीं हुआ था, उससे पहले देखे ये हज़ारा फुटबॉल क्लब जब इंडिया जाके हिंदुस्तान से, उस वक़्त क्वेटा भी हिंदुस्तान में होता था और ये सारा पाकिस्तान भी हिंदुस्तान में होता था, एक हिंदुस्तान में था, हम कप जीत के हिंदुस्तान से क्वेटा लाते थे। और इसके अलावा हम कई और जो है हमारे हज़ारा क्लब कई फुटबॉल टूर्नामेंटों में, जनरल मूसा फुटबॉल टूर्नामेंट हो, कायद अजम फुटबॉल टूर्नामेंट हो, फातिमा जना फुटबॉल टूर्नामेंट हो, पाकिस्तान के किसी गोशे में हो, और यहाँ तक हमारे इंग्लैंड में भी 1946 में हमारे हज़ारा कम्युनिटी के फुटबॉलर यहाँ इंग्लैंड में आके, जैसे बाबुल थे, इस तरह के लोग थे, वो उन्होंने आके यहाँ पे फुटबॉल खेला। और आप देख सकते हैं कि ये हज़ारा क्लब का फुटबॉल, हज़ारा फुटबॉल क्लब के हमारे जो बाबुल साहब जो फौत हुए, इनका नाम बाबुल था, सफदर इनका नाम था, इनको बाबुल कहते थे, और वो फातिमा जिनाह से उनसे मुलाकात हो रही है। और पाकिस्तान में ये हिंदुस्तान में जाके, उस वक्त के हिंदुस्तान से हम कपे जीत के लेके आते थे, चाहे स्पोर्ट्स हो, चाहे हमारे ये देखे कब जो है हमारे जो बीच में जो बैठे हुए हैं हाजी नासिर अली साहब जो है, ये शेर कश्मीर थे, ये गाजी कश्मीर थे, ये कायद आज़म के साथ जो गए, चलो आज अभी इस वक्त कर्नल साहब हमारे साथ हैं, हम कर्नल साहब से बात कर लेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, खैरियत कर्नल साहब? मिजाज शरीफ, खैरियत ठीक हस्तिन? हज़ारा कबीले की तरफ से बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ हदायत टीवी की, कि उन्होंने हमें ये टाइम दिया हुआ है हज़ारगी के लिए, हज़ारगी प्रोग्राम के लिए।
बहुत बहुत शुक्रिया। बस अभी हम दिखा रहे हैं, इस वक्त जो फोटो दिखा रहे हैं इसमें कर्नल साहब भी बैठे हुए हैं, मैं भी इसमें बैठा हूँ। ये 1966 की बात है, और ये जो फोटो है हज़ारा क्लब 1940 वाली फ़ोटो हाजी नासिर के साथ, हाजी नासिर अली के साथ है जो कयूम के वाले थे। आप इसमें भी बात करें कर्नल साहब। जनाब कयूम अली चंगेजी के बारे में तो मेरे ख्याल में हमारे पास कोई अल्फाज ही ऐसा नहीं है कि उनके बारे में हम बता दें कि कयूम चंगेजी क्या था, उनका खानदान क्या था और वो क्या गेम खेलते थे। उसे उस तरह के प्लेयर मेरे ख्याल में दुनिया के जो जितने भी ममालिक हैं अभी आजकल जो खेल रहे हैं दुनिया में, खुसूसन यूरोपियन ममालिक में, मेरे ख्याल में उनमें से किसी से कम नहीं थे, हो सकता बेहतर था, कम नहीं है, कम नहीं था। बिल्कुल बिल्कुल, अभी हम फोटोएं दिखा रहे हैं हाजी नासिर, सरदार ईसा खान और हज़ारा क्लब, और हज़ारा क्लब के फ़ोटो मोहतरमा फातिमा जिना के साथ, कायद आज़म के साथ जो दिल्ली से भी हज़ारा क्लब जाके कप जीत के लाए, और इसके अलावा हज़ारा क्लब स्पोर्ट्स में कितने आगे थे, आप इसके ऊपर भी बात करते जाएं क्योंकि फ़ोटोएं आ रही है। मेरे ख्याल में हज़ारा जितने भी हज़ारा क्लब्स हैं, मिसाल के तौर पर फुटबॉल है, हॉकी है, बॉक्सिंग है, जूडो है, कराटे है, वुशो है, मतलब जितने भी पाकिस्तान में स्पेशली गोल्फ है, तमाम जितने भी गेम है उसमें हमारे लोगों ने एक्सेल किया है। अभी अगर मैं छोटी सी बात करूं आपको, सफदर अली बाबुल थे जो कि इंडिया पाकिस्तान से पहले, इंडिया पाकिस्तान बनने से पहले दोनों ओलंपिक खेल चुके हैं, एक शख्स हॉकी भी खेल चुके हैं ओलंपिक में इंडिया की तरफ से, ऑल इंडिया की तरफ से, और फुटबॉल भी खेल चुके हैं। तो आप इससे अंदाजा लगा लें कि हमारे लोगों में टैलेंट कितनी है। बिल्कुल जी जी जी, बस क्या करें, हम इसी के ऊपर अभी बातें कर रहे हैं स्पोर्ट्स के ऊपर, क्योंकि आज हमने पाकिस्तान में जो हमारे फौजियों ने कुर्बानियाँ भी दी है, आपने भी पाकिस्तान फौज में सर्विस किया है, हम उस पर भी बात करेंगे। तो हम चाहते हैं कि आप उस पर कुछ बात करें, जनरल मूसा से स्टार्ट करके और उसके बाद ब्रिगेडियर खादिम, ब्रिगेडियर महमूद, कर्नल बरकत, मेजर अली रज़ा, मेजर नादिर, कैप्टन समाद और फ्लाइट लेफ्टिनेंट समाद, कैप्टन जुल्फ़िकार, इनके ऊपर आप बात करें जिन्होंने शहादतें दी हैं पाकिस्तान में और जो रिटायर भी हो गए, जिन्होंने खिदमत की है पाकिस्तान में। पाकिस्तान में जो मेन जो शहादत हमारे लड़कों ने दी है, तो हमारे एक समद फ्लाइट लेफ्टिनेंट समद अली शहीद था जिन्होंने अपनी छाती पर सितारे जुरत बाद शहादत उन्होंने लगाया। मेरे ख्याल में शायद ही कोई ऐसा जवान किसी और कौम में, बलूचिस्तान में स्पेशली, पाकिस्तान में तो काफी सारे हैं मगर बलूचिस्तान में मेरे ख्याल में शायद पहले ही सितारे जुरत है जिस बारह शहादत इन्होंने हासिल किया। इसके अलावा अली जफर एक लड़का, जफर एक लड़का है, लेफ्टिनेंट कर्नल है, उन्होंने जिंदगी में अपना सितारे जुरत लिया। इसके अलावा शहादत में मोहम्मद अली था, मेजर मोहम्मद अली शहीद जो कि कारगिल में शहीद हुआ, जुल्फ़िकार शहीद, उसके अलावा नाजिम अली एक बच्चा था बहुत जबरदस्त लड़के शहीद हुआ, इस तरह के काफी सारे शहदा हैं। और हमारे इसमें हमारे ट्राइब में, हमारे कबीले में, मेरे ख्याल में जितने हमारे ऑफिसर और जवान हमारे आर्मी में हैं शायद बलूचिस्तान में किसी दूसरी कौम के इतने हों। बलूचिस्तान पाकिस्तान में तो नजर दूसरे कौमों में है मगर बलूचिस्तान में बलोच और पठानों के इलाके इसमें मुकाबले में जो है हजारा कबीले से काफी सारे लोग, अभी तकरीबन हमारे कोई मेरे ख्याल में 150-150 ऑफिसर्स हैं पाकिस्तान आर्मी में, इसी तरह एयरफोर्स में। अभी स्क्रीन के ऊपर कर्नल साहब दो फोटो आ रहे हैं, एक समद अली शहीद लेफ्टिनेंट फ्लाइट लेफ्टिनेंट, और एक कैप्टन समद अली जो नासिर एक्सियन के भाई थे आपके साथ, शायद ये उस वक्त के ईस्ट पाकिस्तान में भी गए थे, दोनों शहीद के फोटो आ रहे हैं, इनके बारे में भी आप बात करें जरूर। समद अली शहीद अनफॉर्चुनेटली जब जिस वक्त ईस्ट पाकिस्तान का मामला शुरू हुआ तो ईस्ट पाकिस्तान में ये मोहम्मद अली, ये समद अली शहीद जो है ये 27 बलोच रेजिमेंट में था। मेरी यूनिट 29 बलोच रेजिमेंट है, अगर से मैंने 27 बलोच रेजिमेंट, चूंकि समद अली शहीद वहां था, मैंने समद अली शहीद की वजह से 27 बलोच अपना ऑप्ट किया था कि मैं 27 में जाऊंगा, मगर लकीली अनलकीली मुझे नहीं मिला। इन द मीन टाइम ये इस पाकिस्तान को जो झगड़ा बना, इस पाकिस्तान की जब लड़ाई हुई तो जिस यूनिट में वो थे उनके अपने ऑफिसर और जवानों ने, चूंकि तमाम ज्यादातर बंगाली थे उसमें, उन्होंने वही उसको तकरीबन कोई 7-8 और अफसरों के साथ उनको शहीद किया, 8 अफसरों के साथ, अलावा उसके काफी सारे जवान को शहीद किया।
अपने उसमें ईस्ट पाकिस्तान में जी, जी, तो जी. वो उसने शहादत जो है वहाँ जाम शहादत नोश किया. इसके अलावा काफी सारे लड़के हमारे 65 में काफी शहीद हुए हैं, उसके बाद 71 में काफी सारे शहीद हुए हैं, कारगिल में शहीद हुए हैं, उसके बाद सियाचिन में काफी सारे हमारे लोग शहीद हुए हैं. शहादत तो हमारे मतलब ये तो हमारे मजहब में मैं कहता हूँ कि मजहब में ये शहादत जो है शहादत नो जाम शहादत नोश करना मेरे ख्याल में एक बहुत बड़ा सबका जारी है, एक किस्म का है. लेकिन कर्नल साहब आपको पता है कि समद लेफ्टिनेंट फ्लाइट लेफ्टिनेंट समद अली चंगेजी वो मेरे बहनोई भी थे, उनकी शादी हुई लेकिन गरीब का उनके शहादत के बाद उनके घर बैठा हुआ और हुआ. और उसके बाद जो अभी हम आपको बता रहे हैं मेजर मोहम्मद अली का जो अभी कुछ ही अरसे की बात है कारगिल में जो शहीद हुए और उन्होंने अपनी जो सर्विस के दौरान थी सोडा फारन उन्होंने ली थी उसके ऊपर आप बात करें और कैप्टन जुल्फ़िकार जो उनके साथ शहीद हुए उसके ऊपर भी बात करें कि उन्होंने कारगिल में जान दी. और सदर शहीद जो है ये जी सदर मुशर्रफ जो है इनके घर भी आया था. बिल्कुल जरूर, मेरा ये जो जो नॉर्मली जो अच्छे पोस्टों पर या जो अच्छी जगहों पर शहीद होते हैं मोस्टली, और जो सितारे बसालत या तमगा बसालत या सितारे जुर्रत या निशान हैदर वगैरह लेते हैं तो उनके नॉर्मली चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ या उनके कोई नुमाइंदा जरूर उनके घर जाता है उनके हवाल पुरसी के लिए. जी जी तो ये जो जो शहादत हुई है इसका मोहम्मद अली का, मोहम्मद अली और कैप्टन ऑफ है सोडा फानर जो जो बेहतरीन जो लड़का होता है जो बेहतरीन कैडेट होता है वो सोडा फानर लेता है. कैप्टन जुल्फिकार जी कैप्टन. इसके अलावा जुल्फिकार शहीद ये जब मैं रिक्रूटमेंट ऑफिसर था तो ये मेरे होते हुए ये रिक्रूटमेंट ऑफिसर उससे रिक्रूटमेंट ऑफिस से गया था आर्मी में उसके बाद तकरीबन कोई मेरे ख्याल में 5.5 साल के बाद बेचारा शहीद हुआ. जी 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 बस देखिए कि हम सारे शुहदा को इसके लिए अलावा जो है मेजर नादिर जैसे आपने कहा कर्नल जफर और जो है हमारे और भी कितने शुहदा थे कितने शहीदें हुए हैं अभी जो है वो फोटोएँ आते जा रहे हैं बता रहे हैं. पता नहीं आप फोटोएँ देख सकते हैं नहीं देख सकते हैं इस वक्त, लेकिन जिन्होंने सर्विसें दी जिन्होंने खिदमात दी और आपका भी फ़ोटो आ रहा है आपके बचपन का भी आपके जवानी का भी आपने भी रिटायरमेंट ली. तो हम दुआ करते हैं सबसे पहले तो हम फख्र करते हैं इस बात पे कि पाकिस्तान का कमांडर इन चीफ जनरल मूसा खान था जिसने 65 वार में पाकिस्तान को इंडिया ने जो अचानक हमला किया उसने हिंदुस्तान के हाथों बचाया. लेकिन आज क्या करें कि हाँ हमारे साथ क्या जुल्म हो रहा है और क्या ज़्यादती हो रही है बात करने वाला कोई नहीं इस पर आप ज़रा बात कर दें आपको तो ज़्यादा पता. ये बदबख्ती सिर्फ एक मजहबी मुनाफरत किसी जालिम के बच्चे ने शुरू करवाया यहाँ पर पाकिस्तान में, नहीं तो मेरे ख्याल में जितना मेहर जितना मोहब्बत जितनी दोस्ती जितनी आश्ती मेरे ख्याल में बलूचिस्तान में थी या पाकिस्तान में थी या हमारे लोगों में यहाँ पर अपने लोगों में दूसरे लोगों के साथ मेरे ख्याल में शायद ही इसका कोई मिसाल है. बिल्कुल बदबख्त लोग हैं हम के एकदम किसी गलत रास्ते पर चल निकलते हैं और उस रास्ते को जो है फिर मतलब कोशिश करते हैं कि लोगों को तकलीफ पहुंचाएं. अभी भी इसके बावजूद भी इतनी मुनाफरत है इतनी मुश्किलात हैं इसके बावजूद मेरे ख्याल में पाकिस्तान जैसे मुल्क शायद ही दुनिया के किसी खत्ते में इतना अच्छा खूबसूरत मुल्क होगा. जी जी बेशक बेशक बिल्कुल नहीं है लेकिन क्या करें कि आज हम इस दहशतगर्दी में ऐसे फंसे बैठे हैं कि फौज जो है वो कभी इधर एक्शन ही लेता रहता है कभी इधर वो भी इतने फंसे बैठे हैं और बीच में जो है वो सियासतदान जो है हमारे कुछ अजीब है. तो हम दुआ करते हैं इस मुल्क के लिए कि अल्लाह करे ये मुल्क जो है इसके हालात ठीक हो और सबसे बड़ी इंशाल्लाह जी जी बात करें आप जनरल राहील शरीफ के कमांड में इंशाअल्लाह ताला ये मुल्क बिल्कुल ये किस तरह सिरात मुस्तकीम की तरह सही लकीर बनेगी इंशाअल्लाह ताला और ये तमाम लोग रस्ते पर सही रस्ते पर निकल आएंगे. अब तक इन्होंने इनके ऊपर कोई तशद्दुद नहीं हुआ था इन जालिमों के ऊपर या इन दहशतगर्दों के ऊपर. अब जब इनको ये पता चला है कि दहशतगर्दी जो है उसके खिलाफ सारे सारे मुल्क में तमाम अकवाम जो है इकट्ठी हो गई है इंशाल्लाह ये बहुत जल्द अपने अख्ताम को पहुंच जाएगी इंशाल्लाह इंशाल्लाह जरूर बेहतरीन मुल्क बन जाएगा. कर्नल साहब आप जो है आप भी
मिनिस्ट्री में रहे हो, आप मिनिस्टर रहे हो बलूचिस्तान में, आपको बलूचिस्तान के बारे में ज़्यादा इल्म है। हमारा जब मैं तो अभी 40-45 साल हो गया घर से निकला हूँ, लेकिन हमारी बलोचों से कितनी दोस्ती थी, पठानों से कितनी दोस्ती थी, कोयटे में हमारी कितनी दोस्ती थी, आज क्यों नहीं है, इसकी वजह क्या है, ये बताएं ज़रा। ये इंशाल्लाह ताला मेरे ख्याल में ये कुछ बदबख्तों के लिए जो मजहबी मुनाफरत जिन्होंने शुरू की है, मजहबी मुनाफरत से ये शुरू हुई है। अगर से जितने पढ़े लिखे लोग, ये नॉर्मली जो है, तैयब मैं आपको ये बता दूं कि ये नॉर्मली जो है वो लोग हैं कि जिनको इल्म नहीं है, जो तालीम याफ्ता नहीं है, जो तालीम याफ्ता लोग हैं वो ये नहीं जानते, नहीं समझते हैं कि ये इस तरह होना चाहिए, और वो खुश भी नहीं है इस चीज में कि ये मुनाफरत जो है खुसूसन सूबे में, अपने सूबे में हो। जी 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 ये इंशाल्लाह ताला मेरे ख्याल में इसके क्यादत में जनरल राहिल शरीफ, खुदा इसको जिंदगी दे रहे हैं, हम दुआ करते हैं पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान फौज के लिए हो जाएगा। जी इंशाल्लाह इंशाल्लाह, हमारी तो हमदर्दियां हैं, हम हमेशा दुआ करते हैं। मैं अभी 14 अगस्त जो जुमे का दिन था, मैं पाकिस्तान एम्बेसी गया, मैं वहाँ पर पाकिस्तान के एम्बेसडर से मिला, मैंने उनको भी बताया कि हमारे खिदमत, हमारी कुर्बानियाँ, हमारी जाने, लेकिन हम आज क्या करें कि पाकिस्तान में सिर्फ हम ये जो उल्टे सीधे जो सियासतदान हैं इनके वजह से आज हमारी कम्युनिटी तकलीफ़ में है, हमारे बिज़नेस वाले बिज़नेसों को अपना नहीं चला सकते, जो सिविल सर्वेंट पे जाबों पे थे वो अपने जाबों पे जाना जो है सिर्फ इन दहशतगर्दों के हाथों की वजह से। आप इस पर एक मुख्तसर बात करें, फिर हम इंशाल्लाह ब्रेक पे जाएंगे। हम असल में दरअसल हम जो है अपने जो मशरकी सिंध से जो है हम तकलीफ़ में हैं। मशरकी सिंध में जो हमारा जो बिरादर हमसाया मुल्क है वो नहीं चाहता है कि पाकिस्तान तरक्की करे, वो नहीं चाहता है कि पाकिस्तान में अमन हो। अगर पाकिस्तान में अमन हो, मैं आपको ये यकीन दिलाता हूँ कि पाकिस्तान दुनिया के बेहतरीन मुल्कों में से एक होगा। हमारे पास क्या नहीं है, हमारे पास मतलब अगर मादनियात देखे, सोना हमारे पास है, हमारे पास तांबा हमारे पास है, शीशा हमारे पास है, क्रोम हमारे पास है, दुनिया का कोई ऐसा चीज ऐसा आइटम नहीं है जो हमारे पास मादनियात में ना हो। दुनिया के चारों चारों मौसम हमारे पास है, दुनिया के बेहतरीन फ्रूट हमारे पास है, दुनिया के सबसे ज्यादा खिते में सबसे बड़ा समुद्री इलाका हमारे पास है, इससे ज्यादा हमें क्या चाहिए। सिर्फ और सिर्फ हमारे हमसाया मुल्क जो हमारा अजली दुश्मन है, जो अजली दुश्मन है जिसका इंशाअल्लाह ताला अगर जिंदगी रही, अगर हमारी जिंदगी में यह हुआ तो हम देखेंगे इंशाल्लाह उसके भी टुकड़े ही हो जाएंगे इंशाल्लाह ताला। इंशाल्लाह कर्नल साहब बहुत बहुत मेहरबानी, कबीला इसमें इंशाल्लाह जी जी कबीला इसमें इंशाल्लाह पेश पेश होगा इंशाल्लाह, ज़रूर। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप आए इंशाल्लाह, आप इंशाल्लाह आते रहे इस प्रोग्राम में सदाए हज़ारा में, हम आपसे इस्तिफादा भी लेंगे। हम दुआ करते हैं आपके लिए, आपके फैमिली के लिए और सारे मोमिनीन के लिए, और ख़ास कर जो हज़ारा ट्राइब के लोग जो कोयटा में तकलीफ़ में, जो अपने जाबों पर नहीं जा सकते, जिनके बच्चे स्कूल नहीं जा सकते, क्योंकि हर हज़ारा जो इस्लामाबाद, पिंडी, कराची और लाहौर, रावलपिंडी तालीम के लिए नहीं जा सकते। जो कोयटा में जो है, एक माँ ने फ़ोन किया था 2-3 हफ़्ते पहले, कहता था हम अपने बच्चे को कहाँ भेजे, यहाँ पे ऐसे स्कूलें नहीं है, मोहल्ले से बाहर भेजते हैं, उनके तालीम के लिए कोई अच्छा जगह नहीं मिलती है, तो बाहर शहरों में मैं भेज नहीं सकती। तो हम कहते हैं कि ये चीज़ें हट जाए और पाकिस्तान में वही आज़ादी हो जो आज से हमारे साथ जो 40 साल पहले, 50 साल पहले, 60 साल पहले। इस दफा आपको एक बात बताऊं जी, इस दफा ये तकरीबन 8-10 साल के बाद जो 14 अगस्त हुआ है, आप यकीन कर रहे हैं कि लोग, मैं पेशावर में था, लोग खुदा की कसम इतने लोग निकल आए थे कि मैं बस आपको बता नहीं सकता हूँ। और तमाम लोग ये कहते थे कि खुदा जनरल राहिल शरीफ को आबाद रखे, खुदा जनरल राहिल को जिंदगी दे दे, खुदा जनरल राहिल शरीफ का सर सलामत रहे, ये पाकिस्तान को इंशाल्लाह बनाएगा और पाकिस्तान दोबारा इंशाल्लाह खुशहाल होगा। लोग इतने खुश थे कि 8 साल के बाद पहली दफा लोग निकल आए थे ईमान से, और यही तमाम इलाकों में आया था। कराची में लोग जोश दर जोश लोग फिरते थे, इसी तरह कोयटा में हुआ, इसी तरह बाकी पाकिस्तान के दूसरे इलाकों में। बस एक पाकिस्तान इंशाल्लाह आबाद रहेगा इंशाल्लाह, पाकिस्तान का एक जोरदार नारा लगाएं। बहुत शुक्रिया आपके आने का, इंशाल्लाह बात होगी आपसे। पाकिस्तान
पाकिस्तान जिंदाबाद। शुक्रिया, बहुत मेहरबानी मोमिनी नबी। इसके बाद हम ब्रेक भी जाएंगे, ब्रेक के बाद जो है हम कर्नल साहब के बड़े भाई से क्वेटा में बात करेंगे, जो अपने वक्त पे अपने ज़माने पे पाकिस्तान का बॉडी बिल्डर हुआ करता था और वो मिस्टर एशिया थे, मोहम्मद इसाक़ बेग से। अभी हम फ़िलहाल ब्रेक पे जा रहे हैं, ब्रेक के बाद फिर आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह। ब्रेक के बाद होगी, फिर हम टेलीफोन लाइनें भी खोल देंगे। फ़िलहाल इजाज़त, खुदा हाफिज़।